अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल फन एंड कुक विद अली। आज मैं फिर से रमज़ान स्पेशल में बहुत ही मज़े की रेसिपी लेके आ गया हूँ, जो कि है पोटैटो चीज़ी कटलेट्स। तो पोटैटो चीज़ी कटलेट्स बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, पोटैटो कटलेट्स रेडी करने के लिए हम लेंगे सबसे पहले 1 टीस्पून सूखा धनिया पाउडर मीन्स के कोरिएंडर पाउडर, 1 टीस्पून क्यूमन सीड्स मीन के ज़ीरा, सॉल्ट लेंगे हम एज योर टेस्ट, 1 टीस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून चिली फ्लेक्स एंड 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर और कोरिएंडर और मिंट और ग्रीन चिली जितना आपको अच्छा लगे वो आप उतना ले लें। और चीज़ लेंगे हम जितना आपको अच्छा लगे, आपको जितनी ज़रूरत हो उतना। और 5 मैंने पोटैटोज लिए हैं जिन्हें मैंने बॉईल कर दिया। तो मैंने अब आपको इंग्रेडिएंट्स बता दिए हैं। अब मैं मेथड बताऊंगा। सबसे पहले मैं ये ग्लव्स पहन लूँगा। ग्लव्स पहनने सबके बहुत ज़रूरी होते हैं कुकिंग के टाइम पे। ठीक है जी, मैंने ग्लव्स पहन लिए। अब सबसे पहले मैं तो क्योंकि हैंड से कर रहा हूँ इसलिए मैंने ग्लव्स पहने थे। अब मैं इसके अंदर सबसे पहले डाल दूँगा सॉल्ट। ठीक है, ये चिली फ्लेक्स और रेड चिली पाउडर, गरम मसाला पाउडर, सूखा धनिया और जीरा। अब इसे हैंड से मैं ऐसे मैश कर लूँगा, मिक्स कर लूँगा। अच्छा, तो देखें ये हो गया। अब हम इसके अंदर ये धनिया, पुदीना और ये चिलीज डाल देंगे। अब इसे मिक्स कर लेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें। तो ये रेडी है। अब हम इसके कटलेट्स रेडी करेंगे। तो अब हम कबाब रेडी करेंगे। ये मैंने वो जो हमने पोटैटोज रेडी किए थे ये वो हैं। अब मैं ये थोड़ा सा पानी है और ये चीज़ है। सबसे पहले हम ये हाथों को बिल्कुल थोड़ा सा ऐसे पानी लगाएंगे। अब ये एक थोड़ा सा हम ये मिक्सचर लेंगे, इस तरह से बॉईल करेंगे। अब हम इसे इस तरह करेंगे और इसके अंदर थोड़ा सा चीज़ फिल करेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा। अब हम इसको बॉल की तरह बंद कर देंगे ऊपर से और इसकी एक बॉल बना लेंगे। और अब इसे ऐसे और ऐसे कर लेंगे। और अब इसी तरह से हम बाकी के भी रेडी कर लेंगे। अच्छा, तो देखिए हमारे सारे कटलेट्स रेडी हैं। अब हम इनके ऊपर अंडा और ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। सबसे पहले हम एक कटलेट उठाएंगे, इसके
ऊपर अंडा लगाएंगे, ब्रेड क्रम्ब लगाएंगे, फिर अंडा लगाएंगे, फिर ब्रेड क्रम्ब लगाएंगे, और इस तरह से ही हम बाकी के भी कर लेंगे। अच्छा, तो देखिए जी, ये हमारे सारे कटलेट्स के ऊपर हमने ये ब्रेड क्रम्ब और अंडा लगा दिया है, और ये जो बाकी के कटलेट्स हैं इन्हें हम फ्रीज कर देंगे और बाद में फ्राई करेंगे। तो अब हम इन्हें फ्राई करेंगे। ये मैंने फ्राई पैन में ऑयल गरम होने रख दिया और ये हो गया, हम इसे शैलो फ्राई करेंगे कटलेट्स को। बहुत केयरफुली ये काम करना है। अब हम इसे फ्राई करेंगे दोनों तरफ से अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक। देखिए एक तरफ से हो गया है, अब हम इसकी साइड चेंज कर देंगे। थोड़ा सा बस और करेंगे इस वाली साइड से, फिर ये बस फ्राई हो जाएंगे। तो देखिए दोनों तरफ से हो गए हैं, अब हम इन्हें यहाँ पे निकाल लेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गए हैं, थोड़ा ज़्यादा हो गया। अब इसी तरह से हम बाकी के भी कर लेंगे। बहुत केयरफुली डालना होता है। रेडी है हमारे बहुत ही मज़े के, बहुत ही डिलीशियस पोटैटो चीज़ी कटलेट्स। अब मैं आपको इसे खोल के दिखाता हूँ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि यहीं आने वाली हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो मैं मिलता हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, टाटा एंड अल्लाह हाफिज़।